दवाई ली है भाई ने तेरे जाना भर जाना है नेट चाहिए हर चीज तो लेना ना फिर
चलने वाली दो जो बढ़िया है। ठीक है भैया। आओ नहीं नहीं ये नेट वाला कोई है सोच सच्ची दा बिन बुन सुधा जुडो ही भेजदा मठा टोके हैं चांड करता बिल्कुल ब्रीक। ठीक है, रेती लानी बिल्कुल साफ करी, मतलब खड़ी नहीं लानी, खड़ी ये करने तार भी भजी जानी, प्लेन बिल्कुल लानी तां जी थोड़ा टाइम ज़्यादा निकला। ठीक है, टोक्या लोड़े रेती है कि दूआ है? रेती है कि दूसरा है? क्या टोका है भाई? हाँ, टोका रेती नहीं है। हाँ तो पानी जेड़ा होता टोका वही है। अच्छा, पर ठीक है मतलब रेती लाने वाले दुकान का ठीक होंगे तो साल भर नहीं आने वाली।
ज़्यादातर बंदे लेची लाते नहीं ना, लांगे तो खड़ी लानी, धार बजी जानी, चाण ठीक नहीं, ये कमियाँ होती हैं। अगर स्टार्ट की तार खाली बना देनी तो वहाँ तो 2 मिनट लगने लाने में ज़्यादा टाइम लगता है। पैड़ी पे यही था वो हम करते हैं ऐसा नहीं कोई लाने पता ये दिखाई है बस बड़ी जड़ी थोड़ी या सेल बड़ी जड़ी कमी है बस तरह जानी है ना। हाँ जी हाँ गर्म है जल्दबाजी नहीं करनी जियां चांड दिता ना धार नहीं चाहिए साफ 2 धारा नहीं बनना चाहिए ज़्यादा यह जगह 2 धारा बननी है नहीं बनना चाहिए हाँ जल्दी तो इस टाइम 2 धारा बनी है तो काफ़ी 9 ही लेची ला के खाई है तो